हार्डवेयर जो काम हम हाथ से करते हैं और जो हम छू सकते हैं जिसको, वो हार्डवेयर का काम होता है। अगर सॉफ्टवेयर का बात करें तो वो कंप्यूटर के द्वारा जो एप्लीकेशन वगैरह चाहते हैं या फिर सिस्टम सॉफ्टवेयर, मोबाइल में ही होता है सॉफ्टवेयर की, कंप्यूटर में भी होता है कि मोबाइल में भी होता है? मोबाइल में भी होता है। जो एप्लीकेशन हम लोग यूज कर रहे होते हैं अभी, तो वो हम सॉफ्टवेयर में यूज कर रहे हैं, और मोबाइल को जो छू के या बैटरी वगैरह होता है वो सब हार्डवेयर का होता है। अच्छा, सॉफ्टवेयर छू नहीं सकते यहाँ से? ना, उसको देख सकते हैं लेकिन छू नहीं सकते हैं। अच्छा, आउटपुट और इनपुट में डिफरेंट क्या है? आउटपुट क्या है, जो हम रिजल्ट पाते हैं, जैसे एग्जांपल में प्रिंटर मॉनिटर भी हो सकते हैं, या फिर हमारे मोबाइल फोन का डिस्प्ले, स्पीकर इसका हो सकता है। और इनपुट का अगर बात करें तो माइक इसका जो है, वो जो आवाज अंदर लेता है, या फिर डेटा को, या फिर कीबोर्ड भी हो सकते हैं। अच्छा, इसका यूज क्या है और क्या नाम है इसका? जी, इसका नाम ग्लोवर या फिर हॉटगन नाम है, और इसका क्या चीज? क्या नाम? हॉटगन। हॉटगन। जी, और इसका उपयोग जैसे चिप कंपोनेंट्स को लगाना या